तो नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल मेडिकल एंड सर्जिकल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम आज बताने जा रहे हैं छोटे बच्चों की खांसी की टेबलेट, जिसको निमोनिया के अंदर भी दी जाती है। ये सिरप, और ये इसको 5.5 ml दिन में 3 बार देनी है। और ये कोई से भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। 80 रुपये इसकी प्राइस। और इसके अंदर साल्ट है, लिवोसाल्बुटामोल 1 mg, एम्ब्रोक्सोल SCI 30 mg, जोफेनिसिन 50 mg। ये बहुत अच्छी सिरप है छोटे बच्चों के लिए, इसको यूज़ करो। और ये सेनिफिकोल LS नाम से 100 ml की सिरप कोई से मेडिकल पे मिल जाती है। और थैंक यू, धन्यवाद।